बटरफ्लाइज का झुंड इन माई स्टमक एंड आई डोंट नो वेदर आई एम कमिंग और गोइंग आई एम जस्ट टू नर्वस एट द मोमेंट Exactly. No doubt. You know, क्या फीलिंग है उसके बारे में थोड़ा जानना। You know, before saying anything, any other feeling, I have to tell you that I was shooting till day before. Now those guys don't realize, my daughter's wedding, and I feel, you know, I'm all haywire. Feeling actually set in the moment she got engaged, which was sometime back, and she hates me for doing this, but I would cry at the drop of a hat. कोई चीज़ लेते थे, शादी का छोड़ा लेते थे, whatever. I would cry because she's probably the center of my existence actually in life. I love my daughter so much. I don't know how I'm going to behave. She's very precious, very precious. He's going to start crying now. Oh yes. No doubt, no doubt, no doubt. And I really care and love her. बेटी है बस जाएगी वही दुख है उस चीज़ का और खुशी भी है कि अच्छे घर जा रही है एंड बस बी हैप्पी फॉर दैट सी एक्चुअली टुडे टुडे वी आर डूइंग गोइंग टू बी डूइंग द टीका फॉर द ब्राइडग्रूम एंड that's a Punjabi style we are doing today. The marriage is Gujarati style because I have a Gujarati son-in-law. So hum kesar ka tika karte hain aur muh meetha karate hain and uske baad daru peete hain aur dance karte hain. Aapki taraf se beti ke liye koi special performance hone wala hai? Nahi. He made me swear that he is not going to be a party to this performance. Whatever performances that we have normally, you know, the Punjabi is dancing, and he told me if you have that performance, I'm not coming to any function because my son-in-law is very very simple Gujarati family he belongs to and like loud Punjabis he's not so such an into cutlet like all of us so. ये अपन का क्या उसको बोलते हैं ये नरमी वाला स्टाइल है वी कुंड वी कुंड रियली गो एनीवेयर ओवर द टॉप बिकॉज वी हैड नकुल टू पुल अस डाउन यू आर नॉट डूइंग दिस यू आर नॉट डूइंग दैट यू वांट डू दिस यू वांट मेक मी वेयर एम्ब्रॉयडर्ड शेरवानी यू विल नॉट मेक मी वेयर दैट साफा यू विल नॉट मेक मी वेयर दिस यू विल नॉट मेक मी वेयर दैट सो बाय द टाइम वी स्टार्टेड it was like the don't list was so long more than the do list it was the don't list ye nahi karna ye nahi karna ye nahi karna ye nahi karna so we started with that you know I got little embroidery done on the neck and I was so scared that he's going to say no what are you making me wear But he also realizes that I'm a working woman and probably I may not be able to, sometimes take care of all the details. But I have a very supportive family, thankfully. Very, very supportive. Okay, shaadi ke baad kaafi samay ab tak taiyari to last moment tak chalti rahegi. Mujhe lagta hai jab wo mandap tak jayegi tab tak hum taiyari karte honge. So I don't think tayari kabhi bhi puri hoti hai. I'm a very conservative Indian mother, unlike how I look and how I come across to be. Bas, I just wish her to be happy where she is and just wish her to have a very, very contented married life. And that... you know, I have a daughter-in-law who's come and created a very, very, very nice space in our hearts.
And I wish my daughter to create the same love and affection in her in-laws like my daughter-in-law has created in mine. I just wanted to confirm that. I said number. Camera khel hai wala. Is side karna hai. Is somebody looking beautiful or what? And is somebody looking so dapper and handsome? And that's Saiba Kohli, that's my daughter, this is my would-be son-in-law, but already I think much more than my son. And I just don't say this to impress you or impress him or whatever. I feel this from the bottom of my heart. That's why I say it. Mom, are you? So. Feeling. I know I'm excited to spend the rest of my life with him, but also a little nervous because I'll be leaving my house, moving into a different family, moving into a different culture. So you have your set of up and down, happiness, sadness is there. So that's the feeling right now. It still doesn't feel that it's my function. I think probably at the end of it, I'll realize that, okay, fine, I'm getting married now. For me, it's I'm a little nervous in front of cameras. Apart from that, I think that I am not nervous at all when it comes to the wedding. She is the love of my life. I have nothing to worry about. I'm just here to keep her settled down. I'm holding her hand tighter than I've ever held it before so that she stays calm. But yeah, that's it. I'm very, very happy. It's a big step in our lives, of course, but nothing to worry about. Only positivity ahead. और नकुल का नाम भी अभी सर आज के संगीत के लिए क्या स्पेशल तैयारियां थी है उसके बारे में जानना चाहिए ऐसी तो कोई तैयारी नहीं है इट्स जस्ट दैट इट्स गोना बी अ नाइस इवनिंग वी हैव गॉट द ढोल वाला सिंस इट्स अ सरदार पंजाबी फंक्शन वी हैव गॉट म्यूजिक वी हैव गॉट गुड फूड वी हैव गॉट फैमिली अराउंड जस्ट अ नाइस गुड इवनिंग दैट वी आर गोना स्पेंड टुगेदर ओके नकुल संगीत है तो वाइफ को इंप्रेस करने के लिए कोई स्पेशल परफॉर्मेंस नहीं आई विल बी द बारटेंडर ओके और शादी के दिन नजदीक है तो वो नर्वसनेस है थोड़ी सी थोड़ी बहुत बट अगेन एज आई सेड इज जस्ट टू कीप हर नर्व्स काम और कुछ नहीं है ऑफ कोर्स हम लोग वी आर रेडी एफिशिएंट आप क्या कहना चाहेंगे मेंटली फिजिकली हर तरह से प्रिपेयर कर लिया है माइंड को कि हाँ अब फाइनली यू नो मॉम इमोशनल हो गई थी पिछले आई थिंक तीन दिन में मेरी मम्मी हर 30 सेकेंड में इमोशनल हुई है Every 30 seconds, so I understand it's a difficult feeling. It's just that I'm not showing it off like this, but I know what the feeling is to leave my parents and to move. I'm happy, but of course you're a little sad that you're moving into a different life. Thank you so much. Thank you so much. Have a great day.
Thank you. Thank you so much. Hold on. यार पानी के अंदर जाना पड़ेगा मेरे को क्या भैया मैं कहना नहीं चाहूंगा, आशीर्वाद देना चाहूंगा नीलू को, उनकी बिटिया साहिबा को और नकुल को जो जिससे शादी हो रही है, तो इनको बच्चों को मेरा आशीर्वाद, ऑफ कोर्स नीलू को मेरी तरफ से ढेरों मुबारक है, क्योंकि नीलू मेरी बहुत पुरानी मित्र हैं, मेरी कुलीग है, हमने कई फिल्मों में, कई नाटकों में, सीरियल्स में कई दफ़ा काम किया है, तो बहुत खुशी है इस बात की। हाँ, हमेशा खुश रहे, बिल्कुल खुश रहे। यहाँ स्पेशल एक्चुअली पहले मैंने तो बहुत ही कुछ ब्राइड से कपड़े पहने थे, फिर मुझे एंड मोमेंट पर पता चला कि फॉर्मल्स है ड्रेस कोड, तो फिर मैंने ये एकदम फॉर्मल सा एक ड्रेस पहना हुआ है। ओवरऑल यहाँ का मतलब जितने भी लोग हैं, लोकेशन, एवरीथिंग इज़ वेरी ब्यूटीफुल, तो देख के ही बहुत ही मेस्मराइजिंग है। जी, गुड म्यूजिक, गुड फूड। मैंने ओपनिंग की है आज, 8 बजे का संगीत फंक्शन था, 8:10 को मैं यहाँ पहुँच गई हूँ, एंड तब से हमने ड्रिंक्स, खाना वगैरह सब कुछ कर लिया, सो बहुत मज़ा आ रहा है। साहिबा को मेरी तरफ से बेस्ट विशेस, आई विश कि उसकी लाइफ आगे बहुत ही खुश और सक्सेसफुल हो। थैंक यू। अरे वी आर सो एक्साइटेड, शी इज़ लाइक सिस्टर टू मी एंड वी आर फैमिली एक्चुअली, वेरी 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 क्लोज टू ईच अदर एंड वी आर लिविंग ऑल्सो वेरी क्लोज, सो मेरे ख्याल से इससे ऐसे लग रहा है जैसे अपनी खुद की बेटी की बिल्कुल, एंड वो फीलिंग भी उन्होंने ऐसी ही दी है, ऐसी धमाकेदार एंट्री की, केम इन सो ब्यूटीफुली शगन फॉर माय डॉटर, आई मीन आई फेल्ट सो गुड। माय वाइफ हैज प्रिपेयर्ड लॉट्स ऑफ थिंग्स, वो कल हमने बड़ा हंगामा किया इनके घर पे। मैं तो रिहर्सल कर रही हूँ मेरी डॉटर की शादी के लिए, क्या क्या करना है वो सारी सीक्रेट्स। आई विल बी बाय देन, आई विल बी अ प्रो, yeah, and I'm going to handle everything as long as it's not my daughter's wedding, I can handle it. बस वहाँ जब मेरी बेटी की बात आती ना, वहाँ मैं ऐसे हो जाती हूँ। How to handle तो आधा काम इन्हीं को सौंप देना, भाई your experience now. Absolutely, and all. और वैसे भी हमारे पंजाबियों में कहावत है कि बेटियां सांझी होती हैं, और मेरा ख्याल है ये यूनिवर्सल फैक्ट है, चाहे वो बॉम्बे हो, चाहे न्यूयॉर्क हो, चाहे दिल्ली हो, हर जगह हमारी यही फीलिंग जो है ना वो बहुत वैल्यूएबल है, स्पेशली इन इंडिया। आज के दिन सब चीजें सरप्राइज हैं, आप लोग अंदर आइए, देखते आज के शाम के लिए क्या स्पेशल तैयारियां की हैं इसके बारे में बताओ। तैयारियां सब नीलू जी ने की हैं, हम लोग तो एंजॉय कर रहे हैं। लुक के बारे में, हां, आई हैव लॉस्ट 24 केजी वेट, बीइंग अ न्यूट्रिशनिस्ट इट्स माय ड्यूटी टू बी स्लिम। इसने कमाल किया, मैंने इसको मोटी मोटली देखा था और ऐसी खूबसूरत हो गई ये बच्ची, इतनी यंग लग रही है यंग, लेकिन और यंग लग रही है। वेट लॉस की बात नहीं है, नॉर्मली ऑफिस में भी और जो वर्कशॉप्स भी हम लोग करते हैं, साड़ियों में रहना हमारा प्रोफेशनल हिस्सा है,
लेकिन जब कभी कभार फैमिली के साथ होते हैं तो थोड़ा सा चेंज भी अच्छा लगता है. होप इट डजंट कम टू पीपल एज अ कल्चरल शॉक. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. उसका जो बीज है वो यहाँ देयर्स अ थिएटर ग्रुप कॉल्ड जागृति व्हिच यू नो आई हैव ग्रोन अप वाचिंग एंड बीइंग अ पार्ट ऑफ अननोइंगली. सो आई डिड थिएटर सिंस आई वाज दिस हाई एंड ही इज रिस्पांसिबल फॉर दैट. ही डजंट इवन प्रोबेबली नो दैट अननोइंगली ही इज बीन माय टीचर सो फार. सर आप क्या कह रहे हो इंग्लिश यू नो आई एम प्राउड ऑफ proud of her. Thank you. Blessings unki beti ko kuch dena chahenge? Nahi. Unki beti ko blessings dena chahenge? Khoob palo phulo bete. All the best. Thank you so much. Okay, so sabse pehle to ma'am bata do, bahut sundar lag rahi hain aap. Thank you. Aur kitni taiyariyan sangeet ke liye karke aayi? तैयारियां पहले तो अपने आप को तैयार करके आई हूँ. अब फिर अंदर जब म्यूजिक बजेगा तो हम अपने आप ही तैयार हो जाएंगे. नाच गाना बहुत सारा नाच गाना खाना पंजाबी दो लोग में बहुत दो चीजों में बहुत मशहूर है खाना गाना बजाना. बहुत पुराना और बहुत प्यारा बॉन्ड है ऐसे समझिए. मेरी अपनी बेटी की शादी है और हम लोग एज एक्ट्रेसेस तो जानते हैं लेकिन उसके अलावा बैठ के साग मक्की की रोटी भी खाते हैं कभी कभी और वैसे भी मिलजुल लेते हैं. सो इट्स शी इज़ अ डियर डियर फ्रेंड ऑफ माइन. लुक ये मैं खुद ही डिज़ाइनर हूँ तो मैंने अपनी लुक खुद ही डिज़ाइन की हुई है. आई एम वेयरिंग अ धोती साड़ी velvet for this season with velvet jadao jewelry and yeah. Okay, last thing Saiba is like my own child and I would wish her a very very happy married life. Jo har ek ki beti matlab beti jo hoti hai na har ek ki beti ke liye meri ek hi dua hai ki jiski beti khush वो खुश. थैंक यू सो मच. थैंक यू. ओके सो नीलू मैम की बेटी की संगीत सेरेमनी है. सबसे पहले तो उनको बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस नीलू जी को साहिबा को. विशिंग और अ ग्रेट ग्रेट इनिंग्स अ न्यू इनिंग्स इन अ लाइफ. सो बेस्ट विशेस तो है ही. एंड हम सब बहुत क्लोज थे नीलू जी नी लाइक फैमिली वी शॉट टुगेदर. सो रियली लुकिंग फॉरवर्ड एक बहुत ही मज़ेदार शाम के लिए. एंड इट्स नाइस यू नो बिकॉज ऐसा जनरली हम जब बॉम्बे में शूटिंग वगैरह नॉर्मल पार्टीज तो अटेंड कर ही लेते बट दिस इज़ ऑल्सो पार्टी के साथ साथ इट्स अ लॉट ऑफ इंडियन वे वी आर दैट वी आर एंजॉइंग. सो या आई मीन आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. बहुत सुंदर लग रही है सिंपल बहुत अच्छी लग रही है. तो आज की शाम के लिए क्या खास तैयारी की थी लुक के मामले में? कुछ ज़्यादा खास नहीं. आई मीन नीलू जी ने ऑफकोर्स हर चीज़ के लिए थीम रखा था टुडे. शी हैड सेड लाइक फॉर्मल्स एमी फॉर्मल्स बट यू नो आई लाइक टू बी कंफर्टेबल इन व्हाट आई वेयर एंड आई थिंक माय स्टाइल स्टेटमेंट हैज़ ऑलवेज बीन सिल्वर एंड इंडो वेस्टर्न. एंड आई डोंट नो साइकोलॉजिकली जो होता है मुझे ऑपोजिट ही करना होता है. जहाँ मुझे ऐसा लगता है कि लॉट ऑफ पीपल आर गोइंग टू बी यू नो इन ब्राइट कलर्स एंड ब्लिंग आई लाइक टू गो अ लिटिल मोर मैटेड. सो या आई मीन आई लव माय सिल्वर ज्वेलरी. सो आई हैव गॉट दिस इयररिंग्स. आई हैव गॉट माय नोज पिन. आई हैव गॉट माय बैंगल्स एंड आई हैव गॉट अ स्कर्ट विद अ चेकर्ड शर्ट. सो या आई मीन दैट्स मी. ओके पंजाबियों की शादी है तो संगीत कैसा एक्सपेक्ट कर रहे हैं? वेरी ऑनेस्टली ये पहली बार एक पंजाबी की शादी मैं अटेंड करने वाली हूँ और
माई आइडिया इज जो हम फिल्मों में देखते हैं, सो ऑब्वियसली दे हैव दोज बिग फैट वेडिंग्स एंड यू नो बहुत ही उदार मन के होते हैं. दे आर सपोज टू बी अ लॉट ऑफ फन लविंग पीपल. सो आई एम, एज आई सेड, मैं तो आई एम वेटिंग कि इट्स गोइंग टू बी अ रियली फन इवनिंग विद लॉट्स ऑफ म्यूजिक एंड मस्ती. Congratulations to Sahiba, and she's a beautiful girl. She's Neeluji's girl. Neeluji's as beautiful. So her daughter also, not only the way they look, they are beautiful people. Neeluji is like an elder guardian for me and in Bombay. So my best wishes, Sahiba, all the very best. May this new league in your life be filled with lots of happiness and love. I am just doing a cameo for a show which I'm not supposed to talk about. Wo agle hafte hi on air aa jayega, so fans will see me there.